नमस्कार साथियों, जय मानसिया। तो आज मैं उत्तराखंड के एक प्रसिद्ध मंदिर अनसुया माता मंदिर तथा अनसुया गांव जो कि सड़क मार्ग से 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। तो आज इस वीडियो में मैं अपने होम स्टे का टूर करवाने वाली हूँ, जहाँ आपको रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, सारी व्यवस्थाएं मिल जाएंगी। तो आपको मैं ले चलती हूँ अपने होम स्टे की तरफ। तो दोस्तों, हमारे होम स्टे का लोकेशन है जहाँ पे आपको रास्ते में गणेश मंदिर मिलेगा, वहाँ से लेफ्ट टर्न लेके 200-250 मीटर पे हमारा होम स्टे मिल जाएगा। जब आप 250 से 300 मीटर की दूरी से आगे आओगे तो पहली मकान है वो हमारा होम स्टे है। तो दोस्तों, ये हमारा पहला रूम रहेगा और ये पूरा सीटिंग एरिया है। यहाँ पे खाने की व्यवस्था रहेगी, आप लोग यहाँ पे रेस्ट कर सकते हो और आप लोग यहाँ पे प्यारे से व्यू का भी आनंद ले सकते हो। तो ये हमारा पहला बेडरूम है। बेड दूसरा बेडरूम है। तो दोस्तों, ये हमारा सेकंड सिटिंग एरिया है जहाँ पे आप बैठ के पूरा व्यू का आनंद ले सकते हो। सामने आप जो सामने वो चोटी देख रहे हो वो है, उस चोटी के पीछे है रुद्रनाथ मंदिर और यहाँ से रुद्रनाथ भगवान जी का रास्ता है 14 किलोमीटर का। और यहीं सामने पे आप अनसुया माता मंदिर भी देख सकते हो। तो एक छोटा सा गांव है। आपको यहाँ पे गर्म पानी की व्यवस्था भी मिल जाएगी, आपको बढ़िया सा बैठने का भी मिल जाएगा। और ये देखो बढ़िया ग्रीनरी, ऊपर पहाड़, बादल, और यहाँ का मौसम बहुत ठंडा रहता है हमेशा ही। तो यहाँ पे हीटर की सुविधा भी है और ये हमने ही घर का खेत बनाया हुआ है मम्मी ने। और ये देख सकते हो आप बढ़िया सा व्यू। ये है वॉशरूम जाने का रास्ता, ये है टॉयलेट, इंडियन टॉयलेट, और ये बाथरूम। बाथरूम में शावर भी लगा हुआ है। तो ये होम स्टे है। होम स्टे के मालिक पापा। कहाँ के लोग आ सकते हैं या कहाँ के यात्रियों के लिए आपने व्यवस्था की है, कितने रह सकते हैं? सर्वप्रथम तो आपके ब्लॉग में स्वागत है, नमस्कार है। मैं यहाँ पे 15-20 सालों से यहाँ पे ये होम स्टे का निर्माण कार्य कर रहा हूँ और मैं लगातार प्रयासरत हूँ। यहाँ पर बहुत देश विदेश से यात्री आते हैं। यहाँ पर बंगाली आते हैं, मराठी आते हैं, केरल से आते हैं, कर्नाटक से आते हैं, फॉरेन से आते हैं, जर्मन से, फ्रांस से। तो यहाँ पे मेरे पास 4-5 कमरे हैं और मैं यहाँ पे पूरी व्यवस्था है, लैट्रिन बाथरूम अटैच है और मैं यहाँ पे होम स्टे शुरू कर रहा हूँ। और यहाँ पर सभी प्रकार के पहाड़ी व्यंजन मिल जाएंगे। तो आपको चाय, खाना, नाश्ता और आपको जैसे मंडवा का आटा मिल जाएगा, रोटी मिल जाएगी, आपको झंगोरा का खीर मिल जाएगी, आपको अच्छी सी मैगी, अच्छी सी सब प्रकार की व्यवस्था यहाँ पे उचित रूप से मिल जाएगी आपको। विंटर सीजन में भी हमारे पास पर्याप्त कपड़े हैं और कंबल हैं, रजाई हैं, कोई टेंशन नहीं है। हीटर भी उपलब्ध है और पूरी व्यवस्था, बॉइल वाटर, सभी कुछ व्यवस्था उपलब्ध है। ठीक है। और अटैच्ड वॉशरूम भी है कि अटैच वॉशरूम दिक्कत नहीं होगी? दो बन रहे हैं अभी, तो हमारे पास इंडियन है और 2 इंग्लिश टॉयलेट भी बन रहे हैं, वो भी बहुत जल्दी निर्माण हो जाएगा उनका, वो ऊपर। ठीक है, फिर ये आपको मैं होम स्टे का कॉन्टैक्ट नंबर दे दूँगी, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो, स्क्रीन पे नंबर दे दूँगी। और ये होम स्टे और प्यारी सी लोकेशन पे है मंदिर का व्यू, ये मंदिर का व्यू। गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, होम अवे फ्रॉम होम विद होम स्टे एट अनसुया देवी टेम्पल। Comfortable stay and delicious food available here. This palace is 4 kilometers away from Anusuya Gate Road yard. Please once give a chance for best hospitality. तो नमस्कार सभी बंगाली दादा ছেলে আমি বৌদি দাদা আমি নমস্কার বলছি। এখানে আমি বাড়ি
এখানে উমা হোমস্টে থাকবে। এখানে বেশি বাঙালি আসছে আর ওনার যাবে, এখান থেকে থাকবে। আমি এখানে খাবার খাওয়ার সুব্যবস্থা আছে। ধন্যবাদ।